Morning, myself is Danbir Singh. Today I am present here to teach you an English lesson from your English book. First flight, the name of the poem is A Tiger in the Zoo. In this poem, here is a tiger who moves in his cage here and there. So this poem contrasts a tiger in the zoo with the tiger in its natural habitat. It means a tiger is in the natural habitat in the jungle and a tiger is closed in the zoo. So the poet tries to contrast between two tigers. The poem moves from the zoo to the jungle and the back again to the zoo. Students, read this poem silently once and say which stanzas speak about the tiger in the zoo and which stanzas speak about the tiger in the jungle. Now, we start stanza number first. He stalks in his vivid stripes the few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. He stalks. Stalks means move, to walk. He is used here for the tiger. He stalks in his vivid stripes. It means tiger moves in his vivid, in his bright stripes. It means the tiger has bright color stripes on his body and he takes a few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. On pads. Pads means foot base. Pug. On pads of velvet quiet. Velvet means jo makhmal hota hai. Quiet. Bilkul shant. To wo chup chap. Jaise ki makhmal hota hai. Makhmal ke pagon se chup chap chalta hai. Without making any sound, the tiger is moving in the cage. In his quiet rage, जो उसके अंदर रेज है, जो गुस्सा है, उसको शांत, चुपचाप अंदर गुस्से को धारण करके चल रहा है, जो टाइगर है, जो कि पिंजरे में है, और कुछ कदम चलता है जितनी की डिस्टेंस, जितनी विड्थ, जितनी लेंथ उस पिंजरे की है, उसमें चक्कर लगा रहा है. टाइगर अपनी चमकदार धारियों के साथ चल रहा है अपने पिंजरे में. कुछ कदम अपने मखमल के पगों से चुपचाप अपने अंदर बेकाबू गुस्से के साथ चल रहा है. इट मीन्स जो टाइगर इन द जू, चिड़ियाघर का जो टाइगर है, अपनी चमकदार धारियों, नकीले पंजों के इस बावजूद चुपचाप चलता जा रहा है. उसने अपने गुस्से को दबाए रखा है, चुपचाप है. नाउ इन द सेकंड स्टैंजा, ही शुड बी लर्किंग इन शैडो स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास नियर द वाटर होल वेयर प्लम्प डियर पास. इन द सेकंड स्टैंजा, स्टूडेंट्स, व्हेन यू विल रीड दिस स्टैंजा, यू विल फाइंड दैट in this stanza the poet talks about the tiger in the jungle. He should be lurking in shadow. वह छुपकर गांव में, छांव में, lurking means छुप करके इंतजार कर रहा है, वेट कर रहा है. He should be lurking in the shadow. वह छुप करके इस छाया में बैठ करके वेट कर रहा होगा. Sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. Sliding, slide means to move silently. Sliding through long grass. So tiger in the jungle is moving through the long grass
in the jungle near the water hole where plump deer pass. It means the tiger is waiting for the fat plump deer near the water hole like pond, river, etc. Students, इस स्टंजा में पोइट ने बताया है कि वो ही शुड बी लर्किंग द शैडो, बहल शैडो में, छांव में छुप करके बैठा होगा, वेट कर रहा होगा अपने शिकार का, स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, और जो लंबी लंबी घास है उसमें धीरे धीरे मूव कर रहा होगा, स्लाइड कर रहा होगा नियर द वाटर होल, जो वाटर होल हैं जहाँ पानी के स्थान हैं, जैसे कि पॉन्ड है, कोई लेक, कोई झील है या कोई रिवर है, तो उस वाटर होल किसी पानी वाटर बॉडी के पास में वह वेट करता है, क्योंकि किसी पानी को पीने के लिए कोई जानवर जंगली आएगा तो उसको अपना शिकार बनाएगा। वेयर प्लम्प डियर पास, जहाँ से प्लम्प मोटे ताजे हिरण पास होते हैं, वहाँ से गुजरते हैं। नेक्स्ट स्टैंजा नंबर 3, ही शुड बी स्नार्लिंग अराउंड हाउसेज एट द जंगल्स एज, बेयरिंग हिज वाइट फैंग्स, हिज क्लॉज टेराइजिंग द ब्लेज। Dear students, read this stanza. When you read this stanza, you will find that in this stanza, the poet again talks about the tiger in the jungle who is moving around the houses at the jungle's edge. He should be snarling. Snarling means to growl with teeth. दांत दिखा करके गुर्राना, तो वो गुर्रा रहा होगा, गुर्रा कर चल रहा होगा, गुर्राते हुए अराउंड हाउसेस, घरों के चारों ओर। एट द जंगल सेज, जो घर जंगल के किनारे पर हैं, जंगल के पास में हैं, उन घरों के चारों ओर वो अपने दांतों को बाहर निकाल करके गुर्राता हुआ चल रहा होगा। बेयरिंग हिज वाइट फैंग्स, हिज क्लॉज टेराइजिंग द ब्लेज। बेयरिंग हिज वाइट फैंग्स, अपने जो वाइट सफेद फैंग्स मीन्स जो दांत हैं, हिज क्लॉज जो उसके जबड़े हैं, अपने पंजे हैं, टेराइजिंग द ब्लेज, गांव वालों को टेराइज करते हुए, डराते हुए। टेराइज मीन्स दहशत में डालना, डराना, आतंकित करना। तो वह वेयर मतलब जो नग्न है, जो कि नंगे दांत हैं, मतलब दांतों को दिखाते हुए अपने पंजों को, अपने जबड़ों को दिखाते हुए वह गांव वालों को डराता है। यानी वो टाइगर जो है वो गांव वालों को डराने की कोशिश कर रहा है, घरों के चारों ओर गुर्राता हुआ, आवाज करता हुआ, दांतों को निकाल करके घूम रहा है। इसका मतलब ये टाइगर जंगल में रहता है, टाइगर इन द जंगल, उसके बारे में पोइट बात कर रहा है। तो इसमें स्टंजा में जो बताया गया उसको हिंदी में मैं एक बार बता दूं, वह जंगल के किनारे पर स्थित घरों के चारों तरफ गुर्राता हुआ घूम रहा होगा, अपने सफ़ेद दांत, अपने पंजों को दिखाते हुए गांव में दहशत फैलाते हुए घूम रहा होगा। जंगल का शेर, जंगल का जो टाइगर है, जंगल के किनारे स्थित गांव में जाने को आज़ाद है, वो कहीं भी आ जा सकता है, घूम सकता है,
because he is free. But उसके वहाँ जाने मात से ही लोगों में दहशत बैठ जाती है. नाउ स्टैंड नंबर फोर. बट ही लॉक्ड इन अ कॉन्क्रीट सेल. ही इज लॉक्ड इन अ कॉन्क्रीट सेल. हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स. स्टॉकिंग द लेंथ ऑफ हिज केज. इग्नोरिंग विजिटर्स. स्टूडेंट्स, when you will read this stanza, you will find that this tiger, this lion is locked in a concrete cell. Concrete means जो मजबूत है, जो मजबूत कोठरी है, cell है, उसमें lock किया हुआ है. इसका मतलब ये भी tiger पिंजरे में बंद है. His strength behind bars. उसकी जो स्ट्रेंथ है, उसकी जो ताकत है, शक्ति है, वो बार्स जो सलाखें हैं पिंजरे की, उसके पीछे कैद हो गई है. उसकी ताकत किसी काम में नहीं आ सकती है, वो कैद हो चुका है. इसलिए स्टॉकिंग द लेंथ ऑफ हिज केज. स्टॉकिंग द लेंथ, जो लेंथ है पिंजरे की, उसको चल करके तय कर रहा है. इसका मतलब जितनी लेंथ पिंजरे की है, वो उसमें उतना ही मूव कर रहा है पिंजरे में. जितनी लेंथ होगी पिंजरे की, उतना ही तो टहल पाएगा. तो बार बार इधर इधर उधर मूव कर रहा है वो टाइगर पिंजरे की, पिंजरे के अंदर. इग्नोरिंग विजिटर्स. और जो विजिटर हैं, जो उसको विजिट करने वाले चिड़ियाघर में जो आए हुए विजिटर्स हैं, दर्शक हैं, जो चिड़ियाघर में शेर टाइगर जंगली जानवर को देखने जो आते हैं, तो वो देख रहे हैं उसको, लेकिन टाइगर उन विजिटर्स को इग्नोर कर रहा है. उन पर ध्यान ना दे करके इधर उधर जो लेंथ है पिंजरे की, उसको इधर उधर घूम रहा है, इधर उधर चहलकदमी कर रहा है. तो इसमें बताया कि वह जो है टाइगर जो है मजबूत कंक्रीट की सेल में है, कोठरी में है, पिंडे में है. हेज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स. उसकी जो शक्ति है, वो सलाखों के पीछे कैद है. स्टॉकिंग द लेंथ ऑफ हिज केज. और वो जो पिंडे की दूरी है, लंबाई है, उसको लगातार चलता रहता है, चक्कर लगाता रहता है. इग्नोरिंग विजिटर्स, जो विजिटर लोग हैं, यात्री लोग हैं, जो देखने वाले हैं चिड़ियाघर को, उनको इग्नोर करते हुए वो चल रहा है बार बार इधर से उधर. नाउ स्टैंड नंबर फाइव. ही हियर्स द लास्ट वॉइस एट नाइट, द पेट्रोलिंग कार्स एंड स्टेयर्स विद हिज ब्रिलियंट आईज एट द ब्रिलियंट स्टार्स. स्टूडेंट्स, in this stanza, when you will read, you will find that the poet is talking about a tiger who is in the jungle. He hears the last voice at night. He hears the last voice at night, the patrolling cars. तो वह रात्रि में जो last voice है, आखिरी आवाज है, केवल जो पेट्रोलिंग कार्स हैं, जो निगरानी रखने वाली जो कारें हैं, उनकी आवाज़ों को सुनता है. एंड स्टेयर्स विद हिज ब्रिलियंट आइज. और अपनी जो ब्रिलियंट आइज है, जो चमकदार आँखें हैं, उनसे स्टेयर्स में सोता है, घूर कर देखना, उनसे घूरता रहता है. क्या घूरता रहता है? एट द ब्रिलियंट स्टार्स, जो चमकदार तारे हैं आकाश में, वह उनको देखता रहता है, उनको घूरता रहता है. इन्हीं इस स्टंजा में पोइट ने बताया है कि जो टाइगर है, हुई जिंदा जंगल, जो कि जंगल में है,
तो वो ही हियर्स द लास्ट वॉइस एट नाइट, तो द पेट्रोलिंग कार्स, तो वो जो पेट्रोलिंग करने वाली कारें हैं जो फॉरेस्ट में जो पेट्रोलिंग करते हैं, जो निगरानी करते हैं उन लोगों की, उन जो पुलिस वाले हैं जो पेट्रोलिंग करते हैं जंगल में, जो वन विभाग के निगरानी करने वाले लोग होते हैं, तो उन पेट्रोलिंग कार्स की आवाज़ को वो रात में सुनता है। एंड स्टेयर्स विद हिज ब्रिलियंट आइज, और अपनी चमकदार आँखों से घूर कर देखता है एट द ब्रिलियंट स्टार्स, उन चमकदार सितारों को, आकाश में जो तारे हैं ब्रिलियंट चमक चमचमाते हुए, उनको वो टिमटमाते हुए तारों के लिए आकाश में वो टाइगर देखता है। तो इसमें लास्ट संज्ञा में बताया गया कि चिड़ियाघर में जो टाइगर है, तो टाइगर को केवल घूमती हुई गाड़ियों की आवाज़ें सुनाई देती हैं, किसी पशु पक्षी की आवाज़ नहीं आती है, उसे केवल आकाश में सितारे ही दिखाई पड़ते हैं, कोई जानवर पेड़ पौधे दिखाई नहीं देते हैं। नाउ स्टूडेंट्स, राइट सम वर्ड मीनिंग्स विच आई एम टेलिंग यू, राइट दिस वर्ड मीनिंग्स। STALK stalk, you will find STALK stalk means to walk, chalna, to pursue, किसी के पीछे चलना, to walk, talk, एक ही बात है, चलने के लिए stalk कहते हैं, चहलकदमी करना। vivid means bright, चमकदार। नेक्स्ट स्ट्राइप्स, STRIPES, स्ट्राइप्स मीन्स लाइन्स इन अ पैटर्न, जो टाइगर की जो बॉडी है उस पर स्ट्राइप्स बनी होती हैं, पट्टियां सी बनी होती हैं एक जो पैटर्न बनाती हैं। नेक्स्ट वर्ड PADS, पैट्स, पैट्स मीन्स फूट बेस यानी पग, जो कि गद्दीदार होते हैं, टाइगर के पैर गद्दीदार होते हैं, इसलिए उसको पैड कहा गया, पैड्स। रेज, REGE, रेज मीन्स वायलेंट एंड अनकंट्रोल्ड एंगर, वायलेंट बहुत ही हिंसक, उससे जो कि काबू में ना हो गुस्सा, बहुत ही गुस्से में, क्रोध में। इन द सेकेंड स्टैंजा, सेकेंड स्टैंजा में अवॉइड देखेंगे फर्स्ट लाइन में लर्किंग, LURKING, लर्किंग, LURKING, लर्किंग मीन्स टू लाई हिडन इन द, हिडन इन वेट, यानी छुप करके, हाइड करके वेट करना, किसी का इंतजार करना। तो टाइगर क्या करता है, लर्किंग इन द शैडो, छाया में बैठ करके किसी शिकार का इंतजार करता है बैठ करके, लर्किंग बोला गया है। स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, तो इसमें वर्ड है स्लाइडिंग, स्लाइडिंग मीन्स होता है साइलेंटली मूव करना, चुपचाप विदाउट मेकिंग एनी साउंड आगे के लिए मूव करना, स्लाइडिंग। नेक्स्ट वर्ड वाटर होल, वेयर देर इज वाटर लाइक रिवर, पॉन्ड, लेक एक्सेट्रा, दीज आर कॉल्ड वाटर होल। नेक्स्ट प्लम्प, PLUMP, प्लम्प, प्लम्प मीन्स फैट, मोटे ताजी, प्लम्प डियर। इन स्टेंजा नंबर थर्ड यू विल फाइंड सम वर्ड्स, इन फर्स्ट लाइन स्नार्लिंग, SNARLING, स्नार्लिंग, स्नार्लिंग मीन्स
टू ग्रॉल विद टीथ, टू ग्रॉल, ग्रॉल मीन्स गुर्राना, विद टीथ, टीथ निकाल करके, दांतों को निकाल करके गुर्राना, जिस जो टाइगर होता है वो स्नार्लिंग करता है, टीथ को बाहर निकाल करके आवाज करते हुए गुर्राते हुए चलता है। नेक्स्ट बियरिंग, बी ए आर आई एन जी, बियरिंग, बियर मीन्स नग्न, यानी अपने दांतों के ऊपर कुछ भी नहीं है, दांत क्लियर साफ दिखाई दे रहे हैं, बियरिंग टीथ हैं। वाइट फैंग्स, वाइट फैंग्स, एफ एन जी एस, फैंग्स, फैंग्स टीथ के लिए है। वाइट जो फैंग्स, वाइट टीथ जो होते हैं, उनको नंगा दिखा करके टाइगर टेराइज करते हुए ब्लेयर्स को घूमता है। क्लॉज, सी एल ए डब्ल्यू एस, क्लॉज, पंजे। टेराइजिंग, टी ई डबल आर ओ आर आई एस आई एन जी, टेराइजिंग, टेराइज करना, आतंकित करना, लोगों को डराना। तो टाइगर क्या करता है, टेराइज करता है, टेराइज द ब्लेजर्स, गाँव वालों को डराता है। इन द फोर्थ स्टैंजा, इट इज ऑल्सो सम हार्ड वर्ड्स, व्हाट द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड्स। कंक्रीट, सी ओ एन सी आर ई टी ई, कंक्रीट, सेल, कंक्रीट, कंक्रीट मीन्स हार्ड स्ट्रॉन्ग सेल, पोल्ट्री, एक रूम, एक प्लेस, क्योंकि बहुत मजबूत है, कंक्रीट स्ट्रॉन्ग होता है, हार्ड स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग, ए हार्ड स्ट्रॉन्ग रूम, कंक्रीट सेल। हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड वॉस, स्ट्रेंथ मीन्स पावर। स्टॉकिंग, एस टी एल के एन जी, स्टॉकिंग, स्टॉक, स्टॉक मीन्स टू मूव। इग्नोरिंग विजिटर्स, इग्नोरिंग, इग्नोर करना, नजरअंदाज करना, इग्नोरिंग मीन्स नजरअंदाज करना। नेक्स्ट स्टैंड नंबर फिफ्थ, द पेट्रोलिंग कार्स, पेट्रोलिंग मीन्स जो कि पेट्रोलिंग करती हैं, इधर उधर घूमती हैं निगरानी करते हुए जो कारें, तो वो पेट्रोलिंग कार्स कहलाते हैं। पेट्रोलिंग करना मतलब पेट्रोलिंग, अपनी ड्यूटी पर कोई लोग निगरानी करते हुए घूमता है उसको पेट्रोलिंग बोलते हैं, पुलिस वाले पेट्रोलिंग करते हैं। ऐसे ही इसके लिए कहाँ पर जो वन है, जंगल है, उसमें पेट्रोलिंग करते हुए कार्स घूमती हैं, उनके लिए बोला गया है यहाँ तो पेट्रोलिंग कार्स। एंड स्टेयर्स विद हिज ब्रिलियंट आइज, इन दिस लाइन स्टेयर्स मीन्स एस टी ए आर ई एस, स्टेयर्स मीन्स घूरना, टाइगर घूर कर देखता है। इस प्रकार से ये मैंने कुछ हार्ड मीनिंग्स ऑफ द पोएम आपको राइट कराए। इसको फिर नोटबुक पे आपको राइट करना है और वर्ड मीनिंग्स को लर्न करना है। ये स्टांजास पढ़ करके आपको ये डिसाइड करना है कि किस स्टांजा में पोइट ने टाइगर इन द जू के बारे में बात की है, किस स्टांजा में टाइगर इन द जंगल में बात की गई है। इस तरह से भी क्वेश्चन आता है। दोनों में क्या